हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो सारे के सारे? उम्मीद है सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए मैं आज एक नई वीडियो में आपको ले चलता हूँ कि जो है अपने मोबाइल में जब रिंगटोन टोन बजना बंद हो जाती है, ना साइलेंट होता है ना वाइब्रेट होता है, उसके लिए हम दोस्त आपके लिए एक अच्छा सेटिंग बताने वाले हैं, जैसा कि आप सब स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर अभी देखेंगे। उससे पहले मैं बता दूं कि यहाँ पर बारिश बहुत हो रही है। देख सकते हैं आप, बारिश में हम वीडियो बना रहे हैं, कितनी मेहनत कर रहे हैं। देखिए हर तरफ बारिश ही बारिश हो रही है, छत के ऊपर है, बूंदें धीमी हुई हम वीडियो बना रहे हैं। तो चलिए मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर ले चलते हैं आपको जल्द। तो जैसा कि देख सकते हैं हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर दिए हैं और स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बाद हम सेटिंग में गए हैं। सेटिंग के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन है। साउंड एंड वाइब्रेट पे क्लिक करेंगे और ये यहाँ देख लें वीडियो में ये रिंगटोन वाली है एक, और ये सब हैं यहाँ पे देख सकते हैं। बस इसी तरह से कर सकते हैं और यहाँ से रिंगटोन आपकी बदली जाएगी। रिंगटोन बदली जाएगी, यहाँ से जो भी रिंगटोन चाहिए वो लगा सकते हैं। आवाज़ तेज़ करने का यही एकमात्र उपाय है, अपने आप घट जाती है कभी कभार। और यहाँ पर रिंगटोन मैसेज की रिंगटोन चेंज की जाती है, जो भी मैसेज में लगाना हो लगा सकते हैं। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना अगर मेरे चैनल पे आप इसी तरह वीडियो देखना